friends and parents. Situation is worst due to COVID-19, as we all of you know. As per latest report, situation is increasing rapidly. There is no any hope that number of affected patients will decrease right now. It will take some time, but everything will going to be equal or same. Prevention is better than cure. So it's my suggestion to all of my dear students, stay at home, be safe, eat healthy foods, and at least spend your 30 to 40 minutes for doing exercise. How to keep yourself busy during this lockdown period? Very simple suggestion is there, bachchon. Watch some serials like Ramayana, Mahabharata. I know some of students may feel that ki sir ye Ramayana Mahabharata humko samajh mein nahi aata hai, but aisa nahi hona chahiye. Agar aap interest dekhe isko observe karoge dekhoge to really you will going to get some positive thinking and positive attitude your life towards your life. And also spend some time for watching serials, comedy serials like Tarak Mehta Ka Ulta Chashma. It brings lot of relief, thoda sa enjoyment provide karta hai. They are also trying their level best to keep the whole population in a comedy mood. Now, without wasting our time, let's start with our subject, economics. In last lecture only, we have spent some time with introduction of economics. The front page of your textbook of economics will going to be look like something, a sign of rupee. Hamare Indian rupee ke sign ki tarah dikhai dega aapko. Somewhat like this, where it is written as micro, macro, SEBI, consumer, demand, utility, GST, supply, monopoly, cost, price index, taxes, GDP, export, competition. These all words are economical terms which we're going to face during our syllabus. It's a very good sign, bachcha. Now let's start with index. Front 2-3 pages will going to be like this. Contents, topic number 1, introduction to micro and microeconomics. Number 2, utility analysis. 3, bifurcated into 2 parts as a demand analysis and elasticity of demand. Supply analysis. 5th topic is forms of market. I can say that from topic number 1 to topic number 5. It's a part of microeconomics. But topic number 6, 7, 8, 9, and 10. This 5 topic is totally based on macroeconomics. We'll start with topic number 1 without wasting any time. Introduction to microeconomics. Here something is written in blue part. You have already studied in class 11 the meaning and definition of economics given by different economists.
I think first topic of economics of 11th, where it is given as definitions of classical economist, neoclassical economist, modern economics. Definition of economics as per classical economist, neoclassical economist, and modern economist. In detail, you have learned in 11th standard only. Now, economics is like a tree which have two branches. One is microeconomics, second is macroeconomics. The term micro and macro both are derived from Greek words. Micro in Greek, it is mikros. Macro in Greek, it is macros. Meaning, what micros means small, what macros means large. The term micro and macro, or I can say the branch of micro and macro, is pointed out or coined by Norwegian economist Ragnar Fetch, who belongs to Oslo University, and he classified this branch of economics as micro and macro in the year 1933. If anyone asks you, sir, what are the main branches of economics? So we can say it is microeconomics or macroeconomics. In yellowish part, if you observe, it is given as some details, key points which we should know. It's not a part of our syllabus. No question will going to be from there. But just we should know that point. Something they have written, do you know? In detail, they have written about Ragnar Fetch. Thoda sa time nikal ke usko read kar sakte bachche. Now next. It is also given historical review of microeconomics. Historical review of microeconomics, you have already dealt in 11th. उसको रीड कर लोगे तो समझ में आ जाएगा आपको कि समवेयर वी हैव सीन इन 11th. नाउ कम टुवर्ड्स मीनिंग ऑफ माइक्रो इकोनॉमिक्स. माइक्रो मींस स्मॉल, अ पार्ट ऑफ अ थिंग, इफ आई कैन से होल बॉडी. इट्स अ बॉडी इज अ होल, बट इफ विल डील विद अ सेल और इन डिटेल parts of bodies, then I can say it's a part of microeconomics. Microeconomics deals with small parts of the national economy. Another example, if it's a forest, then I can say it's a whole economy. Forest is an equal to whole economy. But I want to study in detail about a tree or a branch of a tree, then I can say that I am dealing with microeconomics. Micro matlab ek chote se part ke bare mein discussion karna. Zaruri nahi ki in detail pure forest ke bare mein ek hi saath deal karoge. We are going to deal only a small part of the economy. Haan, microeconomic deals with individual unit, such as individual consumer हो सकता है, individual producer हो सकता है, individual firm हो सकता है, कोई particular commodity हो सकता है, या एक particular factors के बारे में. Once again, 100 consumer खड़े, मैं 100 consumer का behavior एक साथ पढ़ू, तो it's not a part of microeconomics. That will going to be part of macroeconomics. मैं सिर्फ individual consumer का behavior पढ़ना चाहता हूँ, तो वो आपके लिए बन गया माइक्रो इकोनॉमिक्स. इंडिविजुअल प्रोड्यूसर, सर मोटर बाइक बहुत सारी कंपनियां बनाती है,
तो मैं बहुत सारे कंपनियों को एक साथ नहीं पढ़ूंगा, आई विल गोइंग टू डील विद ओनली वन प्रोड्यूसर, तो आप उसको कह सकते हो इट्स अ पार्ट ऑफ माइक्रो इकोनॉमिक्स. प्राइस ऑफ पर्टिकुलर कमोडिटी और अ फैक्टर, दिस ऑल इज गोइंग टू बी अ पार्ट ऑफ यूर माइक्रो इकोनॉमिक्स. ना सम एक्सपर्ट्स गिवन डेफिनेशंस ऑन माइक्रो इकोनॉमिक्स. टू डेफिनेशंस आर देयर इन फ्रंट ऑफ यू इन टेक्स्ट बुक. मॉरिस डॉल, प्रोफेसर, एपी लर्नर. मॉरिस डॉल सेज दैट माइक्रो इकोनॉमिक्स इज इन फैक्ट अ माइक्रोस्कोपिक स्टडी ऑफ द इकोनॉमी. मीन्स ही वॉन्ट टू से दैट माइक्रो इकोनॉमिक्स इन फैक्ट माइक्रोस्कोपिक स्टडी. बट माइक्रोस्कोपिक, सर माइक्रोस्कोप हमने स्कूल में देखा, लैब में होता था, छोटे से छोटे चीजों को बहुत बारीकी से स्टडी कर सकते हो विद द हेल्प ऑफ माइक्रोस्कोप. देयरफॉर माइक्रो इकोनॉमिक्स इज ऑल्सो प्लेज अ रोल लाइक अ माइक्रोस्कोप, वेयर वी आर गोइंग टू डील, वेयर वी आर गोइंग टू स्टडी थिंग्स ऑफ अवर इकोनॉमी. सर इकोनॉमी के स्टडी लाइक अ प्रॉब्लम ऑफ पॉपुलेशन, प्रॉब्लम ऑफ पुअर्टी, these are problem of economy, but we'll going to deal these things with a microscopic study. That means I can say in detail we'll going to deal about demand, supply, what is the problem of determining prices of commodity. In detail inko study karna iska matlab ye hota hai microscopic study. What AP learner says, AP learner kya bolta hai dekho. माइक्रो इकोनॉमिक्स कंसिस्ट ऑफ लुकिंग एट इकोनॉमी थ्रू अ माइक्रोस्कोप. ये भी तो वही लाइन बोल रहा है. ये बोलता है कि माइक्रो इकोनॉमिक्स देखने का जरिया है हमारे इकोनॉमी के तरफ, कैसे, थ्रू अ माइक्रोस्कोप. सर माइक्रोस्कोप वही हो गया माइक्रोस्कोप जो आप स्कूल में देखते थे. सर चीजों, छोटी चीजों को बहुत गहराई से और बहुत डिटेल में पढ़ना. एज इट वेयर to see how millions of cells in the body of economy, जैसे हमारे human body में parts होते हैं, cells होते हैं, उनका study doctors करते हैं, बिल्कुल economy के parts का, cells और millions of cells का study कौन करेगा? Microeconomics करेगा. आगे लिखा हुआ, individuals or households as consumer, individuals or firms as producer play the part in the working of the whole economy organism. Even a simple single consumer firm producer plays a vital role in our economic growth. बस इन डिटेल हम लोग वही पढ़ेंगे कि सर इनका कॉन्ट्रीब्यूशन नेशन में क्या होता है. बट इंडिविजुअल, आपके सामने एक चार्ट आया बच्चों, ट्री डायग्राम जैसा. इट्स वेरी इंपॉर्टेंट स्कोप ऑफ माइक्रो इकोनॉमिक्स. स्कोप मीन्स रेडार, आई कैन से what we going to study in microeconomics. Microeconomics में हम लोग क्या पढ़ेंगे उसी को स्कोप में कन्वर्ट किया गया. जस्ट आई विल रीड इट्स ब्रांचेस और पार्ट्स इन डिटेल. वी गोइंग टू डील विद इन अदर क्वेश्चन एज अ स्कोप ऑफ माइक्रो इकोनॉमिक्स. आप देख सकते हो तीन उसका पार्टीशन किया हुआ, थियरी ऑफ प्रोडक्ट प्राइसिंग, थियरी ऑफ फैक्टर प्राइसिंग, थियरी ऑफ इकोनॉमिक वेलफेयर. Theory of product pricing again subdivided into two parts as a demand analysis, as a supply analysis. Theory of factor pricing subdivided into four parts. Factor word apne 11th mein sun liya bachcho. Factors of production char hote hain, land, labor, capital, enterprise. Every factor needs price. Nothing is free in this world. Har cheez ko kuch na kuch compensation dena padta hai. तो फॉर लैंड वी यूज टू पे रेंट, लेबर का कॉन्ट्रीब्यूशन के लिए वी यूज टू पे वेजेस, कैपिटल यूज करते हो तो इंटरेस्ट बेयर करना पड़ेगा, अगर आप एक एंटरप्रेन्योर हो तो यू ऑलवेज वर्क फॉर प्रॉफिट. दिस फोर पॉइंट्स, रेंट, वेजेस, इंटरेस्ट एंड प्रॉफिट, इज कॉल्ड एज फैक्टर प्राइसिंग. इसको डिटेल में माइक्रो इकोनॉमिक्स में स्टडी किया जाता है. थर्ड पार्ट, थियरी ऑफ इकोनॉमिक वेलफेयर, which consists of efficiency in production,
efficiency in consumption, overall economic efficiency. इस पूरे tree diagram को as a question हम लोग बाद में इसको read कर लेंगे, यानी इसको बाद में हम लोग study कर लेंगे, point to point deal कर लेंगे. Now come towards features of microeconomics. In all total 8 points are there. टेक्स्टबुक में जितने पॉइंट्स है बच्चों उतना ही लिखना है, उससे ज्यादा नहीं, उससे कम भी. पॉइंट नंबर वन सेज स्टडी ऑफ इंडिविजुअल यूनिट्स. आपने माइक्रो इकोनॉमिक्स का एक डेफिनेशन 11th में भी पढ़ा था, बिल्कुल वैसा ही डेफिनेशन है ये. माइक्रो इकोनॉमिक्स इज अ स्टडी ऑफ बिहेवियर. माइक्रो इकोनॉमिक्स इज अ स्टडी ऑफ बिहेवियर. बिहेवियर किसका? इंडिविजुअल इकोनॉमिक यूनिट्स, इंडिविजुअल फर्म्स, इंडिविजुअल प्राइस, इंडिविजुअल हाउसहोल्ड्स एक्सेट्रा. आप उसको मार्क कर लेना. आपको बिहेवियर स्टडी करना है. बिहेवियर इंडिविजुअल इकोनॉमिक यूनिट्स, उसमें इंडिविजुअल फर्म आते हैं, उसमें इंडिविजुअल प्राइजेस आते हैं और इंडिविजुअल हाउसहोल्ड्स आते हैं. फिर से एक बार रिपीट करता हूं. माइक्रो इकोनॉमिक्स इज अ स्टडी ऑफ द बिहेवियर ऑफ स्मॉल इंडिविजुअल इकोनॉमिक यूनिट्स. इंडिविजुअल इकोनॉमिक यूनिट्स में क्या होता है? तो तीन एग्जाम्पल लिख के एक्सेट्रा रख देना. इंडिविजुअल फर्म, इंडिविजुअल प्राइस, इंडिविजुअल हाउसहोल्ड एक्सेट्रा. दिस इज योर पॉइंट नंबर वन, स्टडी ऑफ इंडिविजुअल यूनिट्स. नंबर टू, प्राइस थियरी. प्राइस थियरी किसी भी प्रोडक्ट का प्राइस डिसाइड करना. आप उसके ओनर से पूछ के प्राइस नहीं डिसाइड कर सकते. किसी भी प्रोडक्ट का प्राइस डिसाइड करना, इसका मतलब उसके डिमांड और सप्लाई को देखना बहुत जरूरी होता है बच्चों. तो वो प्राइस को कैसे डिटरमाइन किया जाता है? विद द हेल्प ऑफ ग्राफ, विद द हेल्प ऑफ डिमांड, विद द हेल्प ऑफ सप्लाई. दैट ऑल इन डिटेल वी आर गोइंग टू डील इन माइक्रो इकोनॉमिक्स. अब फिलहाल यहां क्या लिखा चेक कर लेते हैं. माइक्रो इकोनॉमिक्स डील्स विद डिटरमिनेशन ऑफ द प्राइस. ये लाइन आपको पक्का ऐसे ही लिखना है. डील्स विद डिटरमिनेशन ऑफ द प्राइस ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज एज वेल एज फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन. आई वॉन्ट टू रिपीट दिस लाइन अगेन. माइक्रो इकोनॉमिक्स डील्स विद डिटरमिनेशन ऑफ द प्राइजेस. प्राइजेस तीन चीजों का याद रखना, गुड्स, सर्विसेज एंड फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन. गुड्स आपको समझ में आता है, फिनिश गुड्स जो कंज्यूमर्स यूज करते हैं. सर्विसेज सर कोई टूरिज्म वाले, होटल वाले, डॉक्टर सर्विस, लॉयर सर्विस, टीचर सर्विस. वो अपने सर्विसेज के प्राइसेस कैसे डिटरमाइन करते हैं वो, एज वेल एज फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन. वर्ड फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन कंसिस्ट ऑफ फोर थिंग्स, लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्राइज. इन चारों फैक्टर के जो प्राइजेस होते हैं, प्राइजेस मीन्स फॉर लैंड रेंट, फॉर लेबर वेजेस, फॉर कैपिटल इंटरेस्ट, फॉर एंटरप्रेन्योर प्रॉफिट. इन चारों को कैसे डिटरमाइन करना वो पूरा एक प्राइस थियरी कहलाता है. और वो प्राइस थियरी के बारे में हम लोग कहां पढ़ेंगे? माइक्रो इकोनॉमिक्स में. तो टू पॉइंट्स वी हैव डन, स्टडी ऑफ इंडिविजुअल यूनिट्स जिसमें बिहेवियर पढ़ा जाएगा स्मॉल इंडिविजुअल यूनिट्स के. तीन एग्जांपल याद रखोगे, इंडिविजुअल फर्म, इंडिविजुअल प्राइसेस, इंडिविजुअल हाउसहोल्ड्स एक्सेट्रा. एंड देन पॉइंट नंबर टू में प्राइस थियरी. माइक्रो इकोनॉमिक्स डील्स विद प्राइस डिटरमिनेशन. तीन चीजों का प्राइस डिटरमिनेशन याद रखना बच्चों. वन इज फॉर गुड्स, सेकेंड इज फॉर सर्विस, एज वेल एज फैक्टर्स ऑफ
production. That's it. This is your point number two, which we have completed. Now, let's move towards point number three. Partial equilibrium. Partial equilibrium. Equilibrium matlab equal rakhna. सर कहीं पर भी ज्यादा नहीं कहीं पर कम नहीं लेफ्ट राइट दोनों इक्वल होना चाहिए देन ओनली इट विल गोइंग टू बी कंसिडर्ड एज इक्विलिब्रियम. एक छोटा सा एग्जांपल लेता हूं आपके सामने. इफ यू हैव सम मनी इन योर पॉकेट, अगर आपके जेब में कुछ पैसे है एंड यू वॉन्ट टू स्पेंड दैट मनी फॉर फुलफिलिंग यूर सम डिमांड, तो डेफिनेटली बच्चों आप ऐसे जगह वो पैसा खर्च नहीं करोगे जो वेस्ट होगा. सर मैं ऐसे ही उड़ा दूंगा, लोग आके उठा लेंगे और उसमें मुझे खुशी मिलेगी, ऐसा कभी नहीं होगा. और यू विल नॉट गोइंग टू स्पेंड मनी वेयर यू विल नॉट गोइंग टू गेट एनी बेनिफिट. हम सोच समझ के पैसे को खर्च करते हैं. इक्विलिब्रियम हियर मींस to spend even a single rupee, we always used to compare whether we're going to get a benefit from that rupee or not. एक पैसा भी खर्च करने से पहले हम हमेशा ये देखते हैं कि सर वो पैसा खर्च हो रहा है कोई benefit है, मिलेगा या नहीं मिलेगा. तो equilibrium उसी को कहते हैं सर, money and satisfaction. आप अगर observe करोगे economics में धीरे धीरे आगे बढ़ोगे ना तो we're going to deal with certain law. डिमांड लॉ, सप्लाई लॉ, लॉ ऑफ डिमिनिशिंग मार्जिनल यूटिलिटी, दो फैक्टर्स होते हैं. उन दो फैक्टर्स को इक्वलाइज करना, क्योंकि ब्रेक इवन लेवल नाम का एक कॉन्सेप्ट होता है. अगर आप इक्वल करोगे ना तो ही उसके बाद आगे डिसाइड कर सकते हो कि वेदर यू विल गोइंग टू बी इन प्रॉफिट और लॉस. लाइक इफ आई परचेज समथिंग एट रुपीज 10 और अगर मैं उसको बेच रहा हूँ फॉर रुपीज 15, तो इजीली यू कैन से दैट सर 10 में खरीदा 15 में बेचा तो 5 रुपए आपका प्रॉफिट है. अगर मैं 10 में ही खरीदू 10 में ही बेचू तो आप कह सकते हो सर ये तो ब्रेक इवन पॉइंट हुआ ना, इक्विलिब्रियम पॉइंट हो गया, आपका कॉस्ट और सेल प्राइस इक्वल है. तो दो फैक्टर को कंपेयर करना वो एक इक्विलिब्रियम कंपेरिजन होता है और माइक्रो इकोनॉमिक्स में ये बहुत एसेंशियल पार्ट है. कुछ लेट्स सी व्हाट इज रिटन देयर, वहां पर लिखा क्या है चेक कर लेते हैं. Equilibrium is a balance between two factors. Equilibrium का meaning, equilibrium का meaning क्या बताना है आपको, balance between two factors, दो factor के बीच में balance करना. Microeconomic analysis it deals with partial equilibrium which analyze, हाँ ये बड़ी याद रखना, fill in the blanks में आएगा. Microeconomic analysis deals with partial equilibrium. Partial matlab sir it will not going to be considered as 100% sure, kyunki microeconomics used to be based on certain assumptions. Aage padhoge microeconomics bahut sare assumption par based hota hai, isliye aisa kaha jata hai ki jo deal kiya jata hai that used to be partial equilibrium which analyzes equilibrium position of equilibrium position kiska aapko dekhna hai. इंडिविजुअल इकोनॉमिक यूनिट्स जिसमें कौन कौन आते हैं, इंडिविजुअल कंज्यूमर्स, इंडिविजुअल फर्म, इंडिविजुअल इंडस्ट्री एक्सेट्रा. तो इंडिविजुअल इकोनॉमिक यूनिट में तीन एग्जांपल लिखना है बच्चों आपको, इंडिविजुअल कंज्यूमर, इंडिविजुअल फर्म, इंडिविजुअल इंडस्ट्री एक्सेट्रा. इट आइसोलेट्स, आइसोलेट्स ये वर्ड अभी बहुत ज्यादा सुनाई दे रहा है बच्चों हमको सर, आइसोलेशन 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 मतलब अलग रखना. तो इट आइसोलेट्स एन इंडिविजुअल यूनिट फ्रॉम अदर फोर्सेस एंड स्टडीज इट्स इक्विलिब्रियम इंडिपेंडेंटली. बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है बच्चों. पार्शियल इक्विलिब्रियम का मतलब होता है, पार्शियल इक्विलिब्रियम का मतलब होता है बैलेंस बिटवीन टू फैक्टर्स. Microeconomic analysis deals with partial equilibrium, which analyzes equilibrium position of individual economic units. उसमें क्या क्या आएगा, individual consumers आते हैं, individual firms आएंगे,
इंडिविजुअल इंडस्ट्री आएगा। और एक लास्ट लाइन काफी अच्छा है, इट आइसोलेट्स, अलग रखता है इंडिविजुअल यूनिट फ्रॉम अदर फोर्सेस एंड स्टडीज इट्स इक्विलिब्रियम इंडिपेंडेंटली। इज इट क्लियर? आई समझ में। वी हैव डिस्कस्ड थ्री फीचर्स ऑफ माइक्रो इकोनॉमिक्स। नंबर वन, स्टडी ऑफ इंडिविजुअल यूनिट्स। नंबर टू, वी हैव सीन प्राइस थियरी एंड नंबर थ्री वी हैव सीन पार्शियल इक्विलिब्रियम। ओके, बाकी के असम्पशंस विल डिस्कस इन नेक्स्ट सेशन। थैंक यू वेरी मच बच्चों।